बहुत सारी बारिश हो जाने के बाद हमारे पहाड़ों का मौसम हो जाता है कुछ बहुत ही ज़्यादा प्यारा, बट हमें जाना पड़ता है बारिश बंद होते ही अपने सेब के बगीचे में, क्योंकि हमारे पास कुछ ऐसे प्राणी हैं जिनसे हमको सेब बचाने पड़ते हैं। मैं पहले आपको उनकी आवाज़ सुना लेती हूँ। बस यही है वो प्यारा सा प्राणी जिसका कलर हमें बचपन में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था और अक्सर हम इसकी ड्राइंग बनाया करते थे। आज की डेट में ये हमारे लिए आफ़त बन चुका है यार, पूरे दिन भर थाली बजा बजा के, गला फाड़ फाड़ के, पता नहीं कैसे कैसे मैंने अपने सेबों को बचाया इन प्राणियों से।